Very good morning, everyone. So good morning to all of you. Let me introduce myself first. My name is Vishal Arora, and I'm doing my independent practice in Delhi. So I'm into practice since 2004. I qualified in 2003. Then I did some job in a company for a few months, and after that I started my own practice in 2004. And since 2004, I am into practice. Apart from practice, I'm also into teaching. So that's why I'm here in front of you. So I started my teaching career with NIRC of ICSI in 2005, where I started teaching company law. Since then, so I have been teaching only one subject, company law at executive level or inter level. At that time, we have inter level. And apart from this, at professional level, I teach drafting subject. At that time, we used to have a subject in the name of Advanced Company Law and Practices and Procedures. So I used to teach that. So apart from practice, I said I'm into teaching. So this is the reason I'm not into more subjects. I've been just teaching only one subject, company law. So the reason is because I deal with a lot of practical problems of the Companies Act with my clients. Mainly every kind of problem in every section of the company that I've dealt with in my career of practice. So what do I do? The way I teach, I always love to discuss those practical problems with my student in the class while teaching. And if you're teaching, being a teacher, everyone knows about it, that you have to be updated. So aapko update rehna padta hai, you can't do anything. So you have to be updated while teaching. So whatever the practical knowledge I get, I discuss with my students, and because of teaching, I have to be updated. I apply those practices in my practice as well. So I have dual benefit. यही कारण रहा, यही रीजन रहा कि मैं शुरू से लेके आज तक, अभी तक मैं सिर्फ कंपनी लॉ ही पढ़ाता हूँ और उसी में ही मेरी प्रैक्टिस है. अपार्ट फ्रॉम अदर स्मॉल एरियाज भी हैं जहाँ पर आई डू प्रैक्टिस, बट यस, बीइंग ए कंपनी सेक्रेटरी इन प्रैक्टिस, द कंपनी लॉ इज अ मेन कोर्स, द मेन थिंग फॉर द कंपनी सेक्रेटरीज. So today again, like we are going to start with company law. Company law, naam se pata hi hai, the subject which is basically the law which governs the companies registered in India. Company law to matlab wahi hai ki jo law hai jo companies ko chalata hai. Being company secretaries, we should have that company law in our blood. That's true. All the subjects are important. हमारे लिए सारे subjects important होते हैं, हर चीज हमारे लिए important होती है. ऐसा नहीं कि मैं कह रहा हूँ कि company law important है तो बाकी important नहीं है. As a professional, everything is important for us. But company law, being a company secretary, because we are recognized by the Companies Act, especially after this Companies Act 2013, जहाँ पर we have got lot of recognition under the Companies Act. तो जहां पर जब से ये नया एक्ट आया, I'll discuss the history with you as well. मैं आप लोगों से उसकी हिस्ट्री भी डिस्कस करूंगा, कंपनी लॉ कैसे आया, क्या हुआ. तो जहां पर बहुत सारी कंपनी सेक्रेटरीज के ऊपर डिपेंडेंसी हो गई कॉर्पोरेट्स की, बिकॉज इट वाज अ न्यू एक्ट आफ्टर द 1956 एक्ट. तो हमारे लिए क्या हुआ, हम लोगों के लिए एक बेनिफिट हुआ. बेनिफिट ये हुआ कि बहुत सारी चीजें इसमें नहीं आई, एंड एवरीवन थॉट अबाउट इट कि नहीं, वी अगर कंपनी लॉ की बात हो रही है, अगर कंपनीज की कंपनीज एक्ट के अंदर बात हो रही है, तो वी शुड हैव ए कंपनी सेक्रेटरी, वेदर इन प्रैक्टिस हु विल बी ए कंसल्टेंट, एक्सटर्नल कंसल्टेंट, और मे बी ए यू नो इन एम्प्लॉयमेंट इफ इट इज रिक्वायर्ड. तो हमारी जो रिकॉग्निशन है बहुत ज्यादा बढ़ गई है, और आज की डेट में भी स्टिल हूएवर वॉन्ट्स टू डील विद अ कंपनी अंडर द कंपनीज एक्ट, तो उनको कंपनी सेक्रेटरीज की याद आती है. इसीलिए दिस इज द रीजन आई सेड all the subjects are important, no doubt about it. You should, obviously you will study everything, but as well as we talk about the company law is a main subject for the company secretary by which we are recognized. If you will remain into this profession, there may be a possibility aap mein se kuch log CA bhi kar rahe honge, law karke wo litigation mein chale jayenge, kuch log apni area of practice ko change kar lenge, एंड कुछ लोग अपनी डिग्री लेके बिजनेस स्टार्ट करते हैं, फैमिली बिजनेस को ज्वाइन कर लेते हैं, कई लोग डिग्री लेके कुछ नहीं करते, उनका प्लान कुछ और होता है. तो दैट इज अप टू वन्स पर्सन्स चॉइस. बट इफ यू विल रिमेन इनटू दिस प्रोफेशन एज ए कंपनी सेक्रेटरी, वेदर इन द जॉब और वेदर इन द प्रैक्टिस, सो दैट इज फॉर श्योर
कंपनी लॉ इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट जो आपके पास हमेशा लाइफ में जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी आप लोगों को, राइट? सो दिस इज अ सब्जेक्ट विच यू आर गोइंग टू स्टार्ट विथ टूडे, कंपनी लॉ. एंड आई एम श्योर कंपनी लॉ आप लोगों के लिए एलियन नहीं है, आप लोगों ने कहीं ना कहीं पढ़ा हुआ है, कहीं ना कहीं आप लोगों ने सुना हुआ है, चाहे आप लोगों ने फाउंडेशन करी है, चाहे आप में से कई लोग अपना एग्जीक्यूटिव सॉरी बीकॉम कर रहे हैं या कोई स्ट्रीम से आए हैं जहां पर यू हैव डन कंपनी लॉ. कंपनी लॉ इज नॉट एन एलियन फॉर यू, आपको पता है क्या है. हाँ, कुछ लोग जो नॉट फ्रॉम दिस कॉमर्स स्ट्रीम और जो कॉमर्स स्ट्रीम से नहीं है, आई एम श्योर उनके लिए थोड़ा सा जरूर ये डिफरेंट थोड़ा सा ज्यादा मेहनत हो जाती है टू अंडरस्टैंड द थिंग्स, बट नॉट कंपनी लॉ फॉर अदर सब्जेक्ट्स एज वेल. बट दोज हु आर फ्रॉम दिस स्ट्रीम, लाइक हु आर फ्रॉम कॉमर्स बैकग्राउंड, सो ऑब्वियसली आई एम श्योर दे नो व्हाट कंपनी लॉ इज. उनको पता है कंपनी लॉ है क्या, उनको पता है कि कंपनीज होती हैं, बेसिक. आई एम नॉट सेइंग यू आर एन एक्सपर्ट, बट ऑब्वियसली बेसिक आइडिया आपको पता है कि कंपनी लॉ होता क्या है, राइट? सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू स्टार्ट टुडे. कंपनी लॉ, कंपनी लॉ. अब बेसिकली कंपनी लॉ का मतलब क्या है? कंपनी लॉ मींस व्हाट? कंपनी लॉ अगर मैं सिंपल भाषा में बोलूं, इफ यू वांट टू इंटरेक्ट विद मी, सो यू कैन इंटरेक्ट कि सर कंपनी लॉ होता क्या है, कंपनी लॉ होता क्या है. Law that governs right. So there was there's some issue with this pen. चलिए, so company law that we said कि company law क्या चीज है. company law basically law that governs the companies registered in India. कंपनी लॉ का मतलब वो होता है लॉ दैट गवर्न्स द कंपनीज रजिस्टर्ड इन इंडिया. इंडिया में हमारी जितनी भी कंपनीज रजिस्टर्ड होती हैं उनको जो गवर्न करता है दैट इज कंपनी लॉ अंडर द बैनर अंडर द एक्ट. जो एक्ट चलता है दैट इज अंडर द कंपनीज एक्ट 2013 अंडर द कंपनीज एक्ट 2013. That we know, Companies Act 2013 is the act basically which governs or which regulates the companies registered in India. जितनी भी इंडिया में हमारे whatever the companies that are registered in India, उनको जो govern करता है that is the Companies Act 2013. There we have lots of lakhs of companies. If we talk about in India, we have approximately 12 to 13 lakhs. Even 12 to 13 lakhs companies which are registered in India, including public and private both. Un sub companies, the companies, they are governed by the Companies Act 2013. Companies Act 2013, which was Act number 8 of the year 2013. Act number 8. Now, so tell me, what do you mean by Act number 8 of 2013? Yes, tell me. Act number 18. This was Act number 18 of 2013. Now, can you tell me what do you mean by Act number 18 of 2013?
See, Companies Act, how a act comes into force, not only the Companies Act, if we talk about Income Tax Act, if we talk about Provident Fund Act, if we talk about Custom Act, if we talk about GST, इंडिया में कोई भी एक्ट जब बनता है वो कैसे बनता है, हाउ एक एक्ट कम्स इनटू फोर्स, एक एक्ट कैसे फोर्स में आता है। आई एम श्योर यू मस्ट बी अवेयर ऑफ द फैक्ट, बेसिक फैक्ट्स की एक्ट बनता कैसे है। सबसे पहले एक हमारा एक बिल पास होता है, एक बिल बनता है, कंपनीज बिल, जैसे वी हैव कंपनीज एक्ट 2013, बिफोर दैट इट वॉज लाइक कंपनीज बिल 2012, राइट। 2012 में ये बिल बना, राइट। बिल, कोई भी बिल, if we talk about the Finance Act, if we talk about the Companies Act, if we talk about any act, whatever, so sabse pehle ek bill banta hai. Bill kaise banta hai? Yes, with the support of professional institutes, with the support of various professionals, keeping in mind the market scenario, first we prepare a bill. Sabse pehle ek bill banaya jata hai, right? Then bill has to be presented in the both houses of parliament. Parliament में रखा जाता है, in the both houses of parliament, लोकसभा राज्यसभा, right? फिर parliament में रखने के बाद, when we get the consent of both the houses, जब हम दोनों houses की consent हम ले लेते हैं, right? उसके बाद finally it is signed by the President of India. जब President of India उसको sign करते हैं, when it is published in the official गैजेट ऑफ इंडिया, विच इज लाइक ए गवर्नमेंट पब्लिकेशन, जब वो ऑफिशियल गैजेट में, पब्लिकेशन में फाइल हो जाता है, राइट, प्रिंट हो जाता है, पब्लिश हो जाता है, उस दिन से वो जो बिल है वो एक्ट का रूप धारण कर लेता है, देन दैट बिल बिकम्स एक्ट नाउ, विच मीन्स कि नाउ इट इज एप्लीकेबल, नाउ इट इज इट्स प्रोविजन हैव कम इन टू फोर्स, इट इज वंस इट इज पब्लिश इन द ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया, इसका मतलब ये एक लॉ बन चुका है। लेकिन टिल द टाइम इट इज नॉट पास्ड बाय द पार्लियामेंट, टिल द टाइम इट इज नॉट साइंड बाय द प्रेसिडेंट और नॉट पब्लिश्ड इन द ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया, तब तक वो सिर्फ एक बिल रहता है, उसकी कोई भी इंपॉर्टेंस नहीं है, इन द सेंस कि वो लॉ अभी नहीं है, दैट इज नॉट ए लॉ, तब तक वो एप्लीकेबल नहीं है, तब तक यू आर नॉट सपोज टू फॉलो द प्रोविजन ऑफ द एक्ट, यू आर नॉट सपोज टू लुक एट द प्रोविजन ऑफ द एक्ट, नो इट इज नॉट गवर्न नाउ, राइट। Similarly, if we talk about Companies Act 2013, which was Companies Bill 2012, which was in 2011 as well. So I'm just talking about the history of this. 2011 mein ek bill bana tha, right? Due to certain reason, jaise marle parliament ke sessions bhi aise hote hain, kabhi hue, kabhi nahi hue, ya session mein wo pesh nahi kiya gaya, discussions over ho gayi, then nothing happened after that. To wo हर साल जब अगले साल प्लेस किया जाएगा पार्लियामेंट में, तो वो कंपनीज बिल 2011 की बजाय वो कंपनीज बिल 2012 हो जाता है, राइट। तो इट इज कंपनीज एक्ट, कंपनीज बिल 11, विच वाज नॉट प्रेजेंटेड इन द और मे बी नॉट पास्ड बाय द पार्लियामेंट, देन अगेन इन द नेक्स्ट ईयर इन 2012 इट वाज प्रेजेंटेड इन द लोकसभा, राइट। अकॉर्डिंगली 18th of December 2012 को, राइट, 18 December 2012, दैट यू नो द कंपनीज बिल 2012 वाज पास्ड बाय द लोकसभा, 18 दिसंबर 2012 को लोकसभा में पास किया गया, राइट। एंड दैट वाज अ हिस्टोरिक मोमेंट, बिकॉज कंपनीज एक्ट, कंपनीज बिल 2013, Companies Bill 2013 was much awaited because it the target was to replace the Companies Act to 1956. हमारा जो पहले से एक्ट चलता था, that was 1956. और टारगेट था Companies Act 1956 को रिप्लेस करना, राइट। तो 1956 का एक्ट रिप्लेस किया गया, राइट, उसकी जगह पर 2013 आया। Now see the gap. कितने सालों बाद जाके गवर्नमेंट डिसाइडेड टू repeal the earlier Companies Act and come out with a new Companies Act, right? Got it? And this try of repealing the Companies Act 1956 was done in 2002 as well. 2002 mein, 2003 mein, then somewhere in 2008 mein,
बहुत बार ट्राई किया गया ड्यूरिंग द ड्यूरेशन ऑफ बीजेपी गवर्नमेंट देन कांग्रेस गवर्नमेंट, बहुत बार दे पीपल ट्राइड, बट वही कभी कोई सेशन नहीं बैठ पाया, कभी कुछ सेशन में दिक्कत हो गई, वो नहीं चल पाया. तो फाइनली वी गॉट सक्सेस इन 2012, जब 18th ऑफ दिसंबर 2012 को लोकसभा में कंपनीज बिल 2012 पास किया गया, राइट. After that, it has to be went to the another house of parliament, that is the Rajya Sabha. Rajya Sabha mein it was passed on 8th of August 2013. Now, you should remember the date. You should definitely remember the date. 18th December 2012 ko ye Lok Sabha mein pass hota hai. 8th August 2013 ko it was passed by the Rajya Sabha, right. 29th of August ko it was signed by the president. 29th August 2013 ko it was signed by the president of India. And on 30th of August it was published in the official gazette of India. Official gazette is like a government publication, right? So we have dates like 18 December, then we have 8th of August, then we have 29th of August, and we have 30th of August. The moment it was published in the official gazette of India, 30th of August ko jab ye publish hua, fir wo companies bill, companies act ban gaya. Because it was passed in 2013, the reason it was passed in 2013, to isko companies act 2013 bola gaya, and it was the 18th act in the year 2013. 18 se pehle kuch aur act pass hue honge, 17 number, 16 number, to 18th act हमारे 2013 की पार्लियामेंट का 18वां एक्ट था जो कंपनीज एक्ट 2013 हुआ, राइट. क्लियर? एनीवन हु कैन लिसन टू मी और हु इज लिसनिंग टू मी, डू हैव एनी आइडिया? बिकॉज कंपनीज एक्ट 2013 वाज नॉट ए न्यू एक्ट, ये एक नया एक्ट नहीं था हमारे इंडिया का, इट वाज नॉट ए न्यू एक्ट, ठीक है जी, ये नया एक्ट नहीं था. इससे पहले और भी बहुत सारे कंपनीज एक्ट आए जिनको रिपील या रिप्लेस किया गया. ये चीज तो हमें पता लगी कि 2013 एक्ट विच रिप्लेस द 1956 एक्ट को इसने रिप्लेस किया. बट एनीवन हु कैन आंसर मी विच वाज द फर्स्ट एक्ट इन इंडिया, कंपनीज एक्ट, नॉट फर्स्ट एक्ट, सॉरी, कंपनीज एक्ट, पहला एक्ट कंपनीज एक्ट कब पास हुआ था इंडिया में? यस, एनीवन हु हैज एनी आइडिया अबाउट इट, द फर्स्ट कंपनीज एक्ट विच वॉज पास्ड इन इंडिया, इंडिया में पहला कंपनीज एक्ट कब पास हुआ था? यस, एनी गेसेस इफ यू नो एनीथिंग अबाउट इट, एनी गेसेस, जस्ट टेक ए वाइल्ड गेस, कि सर 19s में, 18s में, 17s में, तो एनी गेस इफ यू वॉन्ट, यू हैव एनीथिंग टू शेयर, जितना पता है आपको, जैसे पता है, जस्ट शेयर विद मी एनीथिंग. राइट, तो एनीथिंग, सर इज इन दिस क्लास कंप्लीट 100% चैप्टर ऑफ कंपनी एक्ट, कंपनी एक्ट, ओके. तो बेटा डेफिनेटली विल डिस्कस ऑल द चैप्टर्स, नॉट इन दिस क्लास, ऑब्वियसली इन द होल सिलेबस ऑफ कंपनीज एक्ट डेफिनेटली विल कंप्लीट ऑल द चैप्टर्स. यस, द फर्स्ट एक्ट विच वॉज पास्ड बाय द पास्ड इन इंडिया, द फर्स्ट कंपनीज एक्ट पास्ड इन इंडिया, दैट वॉज इन 1850 में द फर्स्ट कंपनीज एक्ट केम इन टू फोर्स, 1850, राइट, फॉलोड बाय लाइक नॉट फॉलोड बाय दैट इट द फर्स्ट एक्ट विच वॉज इन इंग्लैंड द 1844, उसके बाद ड्यूरिंग द ब्रिटिश गवर्नमेंट इन इंडिया 1850 वॉज द ईयर वेन द फर्स्ट टाइम द कंपनीज एक्ट वॉज इंट्रोड्यूस इन इंडिया, जब पहली बार कंपनीज एक्ट इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया. आफ्टर दैट ऑब्वियसली लॉट ऑफ एक्ट्स केम, 1882 का भी था, देन आफ्टर उसको रिपील किया 1850 एक्ट को, देन अगेन इट वॉज 1913 एक्ट,
Companies Act. The 1913 Act was replaced by 1956 as the post-independence Companies Act 1956 was the first act by the Indian Parliament. 1947 we got independence. So 1956 May, first Companies Act 1956, which was passed by the Indian government. And it was very much in demand to replace the 1956 Act since 2002, 3, 8 and so on. Finally, it was passed. It was repealed by passing of Companies Act 2013. So Indian Companies Act, the Companies Act is not a new thing in India. Companies Act India ke liye koi naya nahi tha. Companies Act koi pehli baar nahi aaya ye. Ye 1956 Act ko replace karke aaya hai. Usne 1913 Act ko replace kiya. Usne 1882 ke Act ko replace kiya. To ye kahani chalti aa rahi hai. But first time when we started with the Companies Act in India, that was 1850. Got it. And the biggest mistake, the big mistake, which is generally I have observed, because when I check the papers, मैंने एक चीज observe करी है, जैसे अभी आदित्य राज ने भी लिखा है, right? It is the Companies Act, right? It is the Companies Act. ये Company Act नहीं है, ये Company Law नहीं है. It is not in a singular sense like the Company Act. It is the Companies Act, right? So make sure the first lesson for the day is anytime, anywhere, agar aapko kahin par bhi Companies Act ko mention karna hai, kahin par bhi aapko Companies Act ka naam likhna hai, right? The first lesson for you is never use Company Act. Or never use Company Law 2013. Company Law is name of your subject. Company Law aapke subject ka naam hai, right? So remember, once again, I'm repeating, Company Law is a name of your subject. It's a law which governs the companies registered in India under the Companies Act. Apne ko likhna hai, Companies Act 2013. So don't ever write Company Act and don't be confused, right? So as I said, ki Companies Act 2013 replaced the 1956 Act. 1956 Act, if you talk about something about 1956 Act, which was passed in 1956, but of course, as the name indicates, on 1st of April 1956, that came into force on 1st of April 1956. 1 April ko, in the year 1956, Companies Act 1956 came into force. At that time, 1956 Act was containing 658 sections. 658 पूरे 658 सेक्शन से कंपनीज एक्ट के अंदर, राइट? एंड इफ आई टेल यू, सी ऑब्वियसली यू विल से कि सर नाउ तो वी हैव टू रीड कंपनीज एक्ट 2013, सो व्हाई वी आर टॉकिंग अबाउट कंपनीज एक्ट 1956, जस्ट बिकॉज आई जस्ट वांट टू गिव यू अ ब्रीफ ऑफ इट सो दैट यू गाइस शुड नो अबाउट इट कि इसकी हिस्ट्री क्या थी. ऑल्दो एग्जाम्स के लिए आई एम श्योर दैट्स नॉट रेलेवेंट टू बी वेरी ऑनेस्ट, बट यस, अब आप कंपनी सेक्रेटरी बनने जा रहे हो, एज ए सेट की कंपनी लॉ इज अ मेन सब्जेक्ट विच कंपनी सेक्रेटरी शुड नो, सो दिस इज अ रीजन आई वांट की शुड नो द हिस्ट्री एज वेल. 1956 एक्ट वाज कंटेनिंग 658 सेक्शन, 658 सेक्शन. एंड लेट मी टेल यू वन अनदर ट्रूथ, एज वेल एज वी टॉक अबाउट सेक्शन, नंबर ऑफ सेक्शंस, 1956 Act was the largest act of Indian Parliament. 1956 Act hamara Hindustan ka sabse bada act tha, agar hum sections ke numbers ki baat kare, if we talk about the number of sections, usse bada act koi nahi bana tha, na koi hai, abhi bhi nahi hai, right? But when Companies Act 2013 came into force. Now, Companies Act 2013, if you know something about it, anyone who has any idea about it, how many sections the Companies Act 2013 has? Yes, tell me, how many sections this Companies Act 2013 has? Anyone who would like to answer, and anyone who wants to answer that, because yes, sir, I know, how many sections are there in Companies Act 2013?
कंपनीज एक्ट 2013 कंटेन्स फोर सेवेंटी सेक्शन डिवाइडेड इंटू 29 चैप्टर्स एंड 7 शेड्यूल्स. सो नाउ लुक एट दिस, हाउ मेनी सेक्शंस आर देयर इन द कंपनीज एक्ट 2013? 470 सेक्शंस. And these are the sections which you have to cover while covering. Obviously, there are certain sections which are not relevant for your exam, for your this syllabus. Certain sections which has been deleted. Now see, 2013 में भी एक्ट आया है, उसके बाद कुछ सेक्शन इसके भी डिलीट हो चुके हैं, राइट, बाय द कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2015, then 17 एंड 2020 अमेंडमेंट एक्ट, राइट. एक्ट बदलता भी है और आता भी है, राइट. जब एक्ट आया है तो उसको बदला भी गया है बहुत बार. तो कंपनीज एक्ट 2013 कंटेन्स 470 सेक्शन है, डिवाइड इनटू 29 चैप्टर्स. लाइक एवरी देयर आर चैप्टर्स, लाइक फॉर एग्जांपल इफ ए चैप्टर इज रिलेटेड टू इनकॉर्पोरेशन, इफ देयर इज अनदर चैप्टर रिलेटेड टू द डायरेक्टर्स, अनदर चैप्टर रिलेटेड टू द अकाउंट्स एंड ऑडिट्स, देयर इज अनदर चैप्टर रिलेटेड टू द डिविडेंड. सो इस तरीके से देयर आर 29 चैप्टर्स ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013 एंड 7 शेड्यूल्स. सो वी विल डिस्कस सम अदर टाइम्स शेड्यूल्स का जो पर्पस क्या होता है, शेड्यूल्स होते क्या है, राइट. तो ये 470 सेक्शन है. एंड इफ यू कंपेयर दिस विद 1956 एक्ट विच वॉज कंटेनिंग 658 सेक्शंस. सो नाउ वी हैव टू डू 470 सेक्शंस, राइट. नाउ सिचुएशन इज, व्हेन कंपनीज एक्ट 2013 केम इनटू फोर्स ऑन 30th ऑफ अगस्त 2013 व्हेन इट वाज पब्लिश्ड इन द ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया, राइट. At that time, what happened? Companies Act 2013 is majorly a rules-based enactment. Rules-based rules. Har chapter ke different rules hain. Isko govern karne ke liye, they are the company's rules. Jaise Companies Act hai, usi tarike se companies rules hain. So it is a rules-based enactment. Har act ke, har chapter ke apne rules hain. Now, You will ask, सर ये रूल्स क्या होते हैं, राइट. रूल्स होते क्या हैं, रूल्स कैसे बनते हैं. सी what happens is, जब एक एक्ट बनता है which is passed by the parliament. Now try and understand this thing very carefully. You guys should know, आपको पता होना चाहिए होता क्या, रूल्स क्या होते हैं, राइट. एक्ट कैसे बनता है, दिस वी हैव डिस्कस्ड. पहले एक बिल बनता है, देन इट इज टू बी प्लेस्ड बिफोर द पार्लियामेंट, बिफोर बोथ हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट. दोनों विद बोथ हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट में जाएगा, देन इट विल बी साइंड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, देन विल बी पब्लिश इन द ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया. इस तरीके से ही एक्ट बनता है. एक्ट क्या करता है या पार्लियामेंट क्या करती है, व्हाट डज इट डू. एक्ट कहती है कि मैंने तो बना दिया, मैंने इसको एक बाल्ड एक्ट बनाया है, लेकिन इसको चलाने के लिए मैं कुछ रूल्स बनेंगे इसके लिए. फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि कंपनीज एक्ट कहता है कि कंपनी में डायरेक्टर अपॉइंट होगा, राइट. कंपनी में डायरेक्टर अपॉइंट होगा, बोर्ड मीटिंग में होगा या शेयर होल्डर्स की मीटिंग में होगा, जैसे भी वो कंपनीज एक्ट कहता है. लेकिन उसके लिए कौन सा फॉर्म जाएगा, जो मैं आरओसी को, एक अथॉरिटी है, देयर इज अ रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज, राइट. उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे. गवर्नमेंट को, या तो समझो गवर्नमेंट को इंटीमेट कैसे किया जाएगा, कौन से फॉर्म में किया जाएगा, उसकी कितनी फीस लगेगी, राइट. तो एक्ट कहता है कि मैं जो एक्ट तो मैंने बाल्ड बना दिया, पार्लियामेंट कहती है कि दिस इज अ बाल्ड एक्ट, इसको चलाने के लिए कुछ रूल्स बनाने पड़ेंगे. लेकिन पार्लियामेंट कहती है वो रूल्स मैं नहीं बनाऊंगी, राइट. एक्ट कहता है वो रूल्स मैं नहीं बनाऊंगा, अपने ही एक्ट के अंदर आई विल गिव पावर टू द गवर्नमेंट. जो उस पर्टिकुलर एक्ट में गवर्नमेंट है, जो उस पर्टिकुलर एक्ट में गवर्नमेंट उसको गवर्न करती है, जो मिनिस्ट्री होगी वहां की, उस गवर्नमेंट को मैं पावर दे दूंगी कि आप रूल्स बनाओ. इस एक्ट को चलाना कैसे है, यू फ्रेम द रूल्स, यू ड्राफ्ट द रूल्स,
चलाना कैसे है वो आप देखो, मैंने आपको एक बाल्ड एक्ट बना के दे दिया है कि ये एक्ट है, हाउ टू रन इट यू प्रिपेयर रूल्स फॉर दैट। उसी तरीके से पूरे कंपनीज एक्ट में चलाने के लिए जो रूल्स बनेंगे, जो एक्ट ने पावर दे दी है वो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दी है। हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट हैज द पावर टू फ्रेम रूल्स, सेंट्रल गवर्नमेंट हैज द पावर टू ड्राफ्ट रूल्स, राइट। सेंट्रल गवर्नमेंट कौन है हमारी? एज पर द कंपनीज एक्ट, अंडर द कंपनीज एक्ट, यस एनी वन हु कैन टेल मी सेंट्रल गवर्नमेंट कौन सी है हमारी, कौन सी मिनिस्ट्री है हमारी जो कंपनीज एक्ट 2013 को गवर्न करती है? यस एनीवन हु नोज अबाउट इट? सेंट्रल गवर्नमेंट दैट इज MCA, MCA means Ministry of Corporate Affairs, Ministry of Corporate Affairs। तो हमारी मिनिस्ट्री जो है Ministry of Corporate Affairs MCA है basically, which Ministry of Corporate Affairs which basically is a central government under the Companies Act। So now what happens is Act को चलाने के लिए, Act को run करने के लिए पार्लियामेंट ने जो एक्ट में है वो पावर दे दी सेंट्रल गवर्नमेंट को। नाउ हाउ इट इज मेंशन इन द एक्ट? एक्ट में जैसे लिखा होता है, मैं हम लोग बीच में कभी कभार कुछ टॉपिक्स के लिए हम लोग एक्ट को भी रेफर करेंगे। द पर्पज इज हम लोग लिखेंगे क्लास में, हम लोग सब कुछ देखेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं हम लोग एक्ट को भी रेफर करेंगे ताकि यू गाइस शुड नो कि एक्ट को पढ़ा कैसे जाता है, एक्ट को समझा कैसे जाता है। इट्स नॉट इजी थिंग टू अंडरस्टैंड द एक्ट। हम आपको एक्सप्लेन करते हैं, सो विद द एक्सप्लेनेशन यू अंडरस्टैंड ओके हाउ डज इट हैपन, ये कैसे होता है, कंपनी क्या होती है, कैसे काम होता है। बट एक एक्ट को पढ़ना, एक बेयर एक्ट को पढ़ना, राइट, नॉट एन इजी टास्क। तो दैट ऑब्वियसली कुछ टॉपिक्स, हर चीज के लिए एक्ट नहीं, बट डेफिनेटली कुछ कुछ टॉपिक्स के लिए मैं एक्ट को भी रेफर करूंगा, राइट, इन द क्लासेस टू कम। जैसे हम पढ़ते जाएंगे, आगे बढ़ते जाएंगे, कुछ टॉपिक्स को मैं एक्ट से पढ़वाऊंगा, उसकी लैंग्वेजेस आपको समझाऊंगा कैसे समझनी होती हैं। ये अभी नहीं बट आपको आने वाले टाइम में बहुत हेल्प करेगा, राइट, ठीक है जी। सो अब हुआ क्या, एक्ट बना, एक्ट में, एक्ट को चलाने के लिए रूल्स चाहिए, वो रूल्स बनाने की पावर दे दी गई सेंट्रल गवर्नमेंट को, विच इज मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, जो हमारी मिनिस्ट्री है ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, राइट। अब ऐसा करती क्यों है? अगर पार्लियामेंट में एक्ट बना, राइट, तो वॉज इट नॉट पॉसिबल फॉर द एक्ट टू फ्रेम द रूल्स? भाई अगर आप लोगों ने एक्ट बनाया है, राइट, आप लोगों ने एक्ट अगर बनाया है तो आप रूल्स भी बना देते। आपने वो पावर डेलीगेट कैसे कर दी गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को? यू कुड हैव मेक द रूल्स इनिशियली, रूल्स तो बनाते नहीं। क्यों, पावर क्यों डेलीगेट की जाती है? एक्ट का काम आसान करने के लिए, एक्ट के काम को इजी करने के लिए। सी, जब कभी भी कोई एक्ट बनता है, राइट, जब कभी भी कोई एक्ट बनता है, ठीक है ना, पार्लियामेंट में बनता है, उस एक्ट को कभी भी चेंज किया जाता है, अमेंडमेंट आती है उस एक्ट के अंदर, राइट। वो अमेंडमेंट कैसी आएगी? ऑब्वियसली जिस तरह से एक्ट आया है उसी तरह से ही अमेंडमेंट आएगी। पार्लियामेंट में जाएगा, इन द बोथ हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट, देन साइन बाय द प्रेसिडेंट, देन पब्लिश इन द ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया। सो द वे एक्ट केम इनटू फोर्स अकॉर्डिंगली, अगर उस एक्ट को कभी बदला जाना है, कभी अमेंडमेंट्स लेके आनी है, तो अमेंडमेंट एक्ट भी ऐसे ही आता है, वो पहले अमेंडमेंट बिल बनता है। जैसे अभी तक मैं आपको बता रहा हूँ, कंपनीज एक्ट 2013 जब से आया है उसमें दो तीन बार अमेंडमेंट हो चुकी है। फर्स्ट इट केम इन 2015, तो इसी तरीके से पहले कंपनीज एक्ट 2015 रहा होगा, कंपनीज बिल 2015 रहा, अमेंडमेंट बिल, राइट। व्हेन इट वाज पब्लिश्ड इन द ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया इट बिकेम कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2015। तो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2015 अपने आप में अलग एक्ट नहीं होता, वो मेन एक्ट का ही पार्ट होता है, बट इट शोज कि दिस अमेंडमेंट केम इन 2015। इसी तरीके से 2017 में अमेंडमेंट आई, so that becomes Companies Amendment Act 2017. Similar way 2020 में आई, so that became Companies Amendment Act 2020.
राइट, इसका मतलब अगर एक्ट को बदलना है, बनाया पार्लियामेंट ने, अगर एक्ट को मॉडिफाई करना है, एक्ट में अमेंडमेंट्स लेके आनी है, तो यू हैव टू फॉलो द रूट ऑफ पार्लियामेंट। अब पार्लियामेंट के रूट्स तो आपको ही पता है, इंडियन पार्लियामेंट में होता क्या है, कभी कोई बहस होती है तो वही लंबी चलती रहती है, कोई सोल्यूशन नहीं निकलता, कभी कोई झगड़े होने शुरू हो जाते हैं, एक्ट पड़े रहते हैं ऐसे ही। इसलिए लॉ कहती है कि भैया हमने एक्ट तो बना दिया, जब कभी एक्ट को बदलना होगा यू कम टू मी इन द पार्लियामेंट विल डू दैट, लेकिन चलाने के लिए रूल्स आप बनाओ माय डियर सेंट्रल गवर्नमेंट, यू फ्रेम द रूल्स, रूल्स आप बनाओ। रूल्स बनाने का क्या फायदा होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट विच इज मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, वो तो पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट तो है नहीं, वो तो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट कभी भी नोटिफाई करके, नोटिफिकेशन लाकर रातों रात रूल्स को ला सकती है। पता लगा आप अगर हम डिस्कस कर रहे हैं अभी क्लास में, दो घंटे बाद पता लगा एक नोटिफिकेशन आ गई, ये नए रूल में नया रूल इंट्रोड्यूस हो गया, या ये एग्जिस्टिंग रूल्स में को अमेंडमेंट हो गई। अब रूल्स बनाए किसने हैं? सेंट्रल गवर्नमेंट ने। रूल्स को मॉडिफाई या अमेंडमेंट कौन कर सकता है? सेंट्रल गवर्नमेंट ही कर सकती है। गॉट इट? तो रूल्स बनाए भी उसने हैं, इसीलिए काम को आसान करने के लिए, एक्ट को इजीली गवर्न करने के लिए जो पावर है वो डेलीगेट की जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट को बाय द एक्ट ओनली, एक्ट में ही दी जाती है। रूल्स एज गुड एज लॉ ही होता है। अब आप ये नहीं कह सकते सर वो लॉ तो नहीं हुआ ना, क्योंकि वो तो पार्लियामेंट ने तो बनाया नहीं है। नहीं, पार्लियामेंट ने पावर डेलीगेट करी, एक्ट के अंदर पावर डेलीगेट करी सेंट्रल गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट ने रूल्स बनाए, यस, विच इज पार्ट ऑफ द रूल्स, विच इज पार्ट ऑफ द एक्ट ओनली, वो एक्ट का ही पार्ट है। इसीलिए कभी भी जब कभी एक्ट में आप लोग पढ़ोगे, जब हम पढ़ेंगे, हम लोग देखेंगे, या उससे पहले कभी आप देखो, हर रूल्स में, हर रूल्स के लिए हमेशा एक्ट में लिखा होता है कि अच्छा कौन सा फॉर्म जाएगा, एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड। अच्छा इसको कैसे करना होगा, एक्ट कहता है ये काम ऐसे करना है, ये काम डायरेक्टर पॉइंट होगा बाय बोर्ड रेजोल्यूशन, एंड अकॉर्डिंगली इंटीमेशन विल बी गिवन टू द गवर्नमेंट, टू द रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी, एज पर एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड, as may be prescribed. So what does it mean? What do you mean by the word as may be prescribed? इसका मतलब इसके लिए सरकार prescribe बाद में करेगी। Act कहता है मैं नहीं कर रहा, सरकार कर देगी। सरकार को मैंने power delegate कर रखी है। And not in the Companies Act. It applies in every act. हर act में उस act को चलाने के लिए, उस act को govern करने के लिए, हर act के अंदर, right? In every act to govern that act. The power is always delegated to the central government. Central government को power दी जाती है, central government उसको चलाती है, rules बनाती है। And जो 29 chapters हैं, हर chapter का अपना एक rule है, हर chapter का अपना एक rule है, right? Says every chapter has its own rules. हर चैप्टर का अपना एक रूल्स है। इफ यू टॉक अबाउट इनकॉर्पोरेशन चैप्टर, सो दैट विल बी कंपनीज इनकॉर्पोरेशन रूल्स, राइट? अब 30th ऑफ अगस्त 2013 को व्हेन एक्ट वाज पब्लिश्ड इन द ऑफिशियल गैजेट ऑफ इंडिया, वो पब्लिश हो तो गया, राइट? उसके रूल्स नहीं अभी बने थे। नाउ सी, लुक एट द स्टोरी ऑफ दिस कंपनीज एक्ट 2013। एक्ट बन गया और मैक्सिमम जो इसके एक्ट्स है, मैक्सिमम जो सेक्शन है, द कंपनीज है मेजरली, इट इज ए रूल्स बेस्ड एक्टमेंट, रूल्स बेस्ड रूल्स हैं इसके रूल्स हैं, राइट? लेकिन अब रूल्स किसने बनाने हैं? सेंट्रल गवर्नमेंट ने। जब सरकार एक्ट लेके आ गई तब अभी रूल्स तैयार नहीं थे। गवर्नमेंट ने कहा कोई दिक्कत नहीं, हम रूल्स लेके आ रहे हैं, लेकिन तब तक आप 1956 एक्ट को ही फॉलो करो। नाउ लुक एट द सिचुएशन ऑफ द प्रोफेशनल्स, लुक एट द सिचुएशन ऑफ द कॉर्पोरेट्स इन 2013। हम लोग को दोनों एक्ट को फॉलो करना पड़ता था, 1956 एक्ट को भी, क्योंकि अभी तक उसके रूल्स आए नहीं थे। अब मैक्सिमम 60% और 70% ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013 इज बेस्ड ऑन द रूल्स, राइट? ठीक है जी। सो 90% ऑफ द सॉरी 60-70% ऑफ द यू नो सेक्शंस आर रूल्स बेस्ड, रूल्स है उनके रूल्स हैं। तो अब रूल्स तो थे नहीं, अब अपने को एक्ट चलाना है, रूल्स कहाँ है? रूल्स आर नॉट देयर। फिर गवर्नमेंट ने बोला कोई बात नहीं, जब तक हम रूल्स लेके नहीं आते
तब तक यू डू वन थिंग, यू फॉलो 1956 एक्ट। तो फाइनली करते करते डेट अनाउंस हुई, दिसंबर में रूल्स आ जाएंगे, फिर थोड़ा और लेट हुआ, जनवरी फरवरी में होंगे जी। फाइनली रूल्स केम इनटू फोर्स इन द ईयर 2014 फ्रॉम 1st of April 2014, 1 अप्रैल 2014 को रूल्स आए, राइट 1 अप्रैल 2014। नो सी, कंपनीज एक्ट जो है हमारा वो 2013 का है, कंपनीज एक्ट इज ऑफ 2013, बट द रूल्स जो हमारे हैं दैट इज ऑफ 2014। सो डोंट बी कंफ्यूज इन दिस, इन दिस एक्ट केम इन टू फोर्स इन 2013, एक्ट केम इन टू फोर्स इन 2013, बट द रूल्स केम इन 2014। इसीलिए कंपनीज एक्ट 2013 है और जो कंपनीज एक्ट को चलाने के लिए रूल्स हैं वो 2014 के हैं। जैसे कि कंपनीज इन कॉर्पोरेशन रूल्स 2014, कंपनीज अकाउंट्स एंड ऑडिट रूल्स 2014, ऐसे ही मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन रूल्स 2014। सो एक्ट केम इन टू फोर्स इन 13 एंड रूल्स केम इन 2014। अब रूल्स बनाने का फायदा क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट विदाउट अप्रोचिंग द पार्लियामेंट कैन चेंज द रूल्स, कैन मॉडिफाई द रूल्स, कैन अपना यू नो डू द अमेंडमेंट्स, एडिशन, डिलीशन, वट एवर, विदाउट द इन्वॉल्वमेंट ऑफ द पार्लियामेंट। सो दे आर नॉट सपोज टू गो टू द पार्लियामेंट, कि पार्लियामेंट पहले लोकसभा जाओ, फिर राज्यसभा जाओ, फिर वो प्रेजिडेंट के साइन होंगे, देन ऑफिशियल गेजेट में पब्लिश होगा। नहीं, वो तब होगा अगर अपने को कभी एक्ट में अमेंडमेंट लेके आनी है। Whenever we need to amend the act, then accordingly, then we need to go to the parliament. Otherwise, rules के लिए नहीं। इसीलिए ये एक्ट के अंदर पावर काफी सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दी है। Got it? Clear? So now, अब Companies Act 2013 आ तो गया, right? Now, where does it applies? It says Companies Act 2013 applies to whole of India. पूरे इंडिया में एप्लीकेबल होता है, पूरे इंडिया में, राइट? ठीक है जी, जो भी इंडिया में हमारी जितनी भी स्टेट्स हैं सब जगह एप्लीकेबल होगा। कंपनीज एक्ट 2013 इज अ सेंट्रल एक्ट। अगर आप इंडिया में कहां पर भी आप कंपनी बना रहे हो या कहीं भी कंपनी आप चला रहे हो, द प्रोसीजर, रूल्स, फॉर्मेलिटीज आर सेम, इट्स अ सेंट्रल एक्ट। तो कंपनीज एक्ट 2013 अप्लाइज टू होल ऑफ इंडिया। कोई भी ऐसी स्टेट है जहां अप्लाई ना होता हो, नथिंग। कई बार कंफ्यूजन रहती है लोगों को कि सर जम्मू एंड कश्मीर एप्लीकेबल है कि नहीं है, या कोई ऐसी स्टेट है जहां पर एप्लीकेबल नहीं है। नहीं, कंपनीज एक्ट 2013 इज एप्लीकेबल टू होल ऑफ इंडिया। यहां पर आई वुड लाइक टू एड वन मोर थिंग, यहां पर मैं एक और चीज ऐड करना चाहूंगा आप लोगों के साथ। कंपनीज एक्ट 1956, नाउ लिसन टू दिस वेरी केयरफुली, Companies Act 1956 was also applicable to whole of India. अगर आप उसका preamble देखोगे, preamble मतलब the introduction part जो होता है, starting part of the act, which was mentioned in section 1, जो applicability की बात करता है हमेशा, हर act का section 1 talks about applicability, कि किस extent तक और कहां कहां पर ये applicable होगा, right? If you look at the preamble or maybe the section 1 of the Companies Act 2013, which clearly says 1956 act की बात कर रहा हूं, sorry 1956 act, right? वो clearly 1956 का act भी यही कहता था कि Companies Act 1956 applies to whole of India, right? पूरे इंडिया में एप्लीकेबल होगा, लेकिन फिर भी एक स्टेट ऐसी आई जिसके ऊपर 1956 एक्ट एप्लीकेबल नहीं होता था। कैन एनीवन टेल मी, डज एनीवन नो अबाउट इट, कि देयर वाज एक स्टेट ऐसी थी जिसके ऊपर कंपनीज एक्ट 1956 एप्लीकेबल
नहीं होता था, जबकि लिखा यही होता था कि कंपनीज एक्ट 1956 अप्लाइज टू होल ऑफ इंडिया, लाइक इन द सिमिलर वे इट इज मेंशन द कंपनीज एक्ट 2013 अप्लाइज टू होल ऑफ इंडिया, पूरे इंडिया के ऊपर ये एप्लीकेबल होगा. सेम वाज, सेम इट वाज हैपन, सेम इट वाज मेंशन इन यू नो इन 1956 एक्ट, बट स्टिल देर वॉज ए स्टेट, एक स्टेट थी जिसके ऊपर ये एप्लीकेबल नहीं होता था. एक स्टेट थी जिसके ऊपर ये एप्लीकेबल नहीं होता था. नहीं, जम्मू एंड कश्मीर, अनन्या, नो अनन्या, नॉट जम्मू एंड कश्मीर, इट वॉज एप्लीकेबल टू जम्मू एंड कश्मीर एज वेल. जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर भी एप्लीकेबल था 1956 एक्ट, राइट. एक स्टेट थी जिसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता था, दैट वॉज सिक्किम. नाउ लिसन टू मी दिस, लिसन टू दिस अगेन व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. If we look at the preamble of 1956 Act, if we look at the Section 1 of 1956 Act, even Section 1 of 1956 used to talk the same thing, used to say same thing. This Companies Act applies to whole of India. Pure India mein applicable hoga. Right? But phir bhi there was a state jiske upar applicable nahi tha, that was Sikkim. Reason, there is a very simple reason for that. Bahut simple reason hai. Because Sikkim, when the 1956 Act came on 1st of April 1956, when this Act came, Sikkim was not a part of India. Sikkim humare India ka part nahi tha. If you know the history, aap check karna Google pe ki Sikkim part kam bana. Somewhere in 1975, Sikkim became part of India. Sikkim was not at all part of India. Sikkim tha hi nahi. Right? Sikkim was not part of India when Act came into force. Lekin jab 1975 mein Sikkim became part of India after 19 years, right? Jab Sikkim India ka part ban gaya, then Sikkim had its own act. Sikkim ka apna khud ka act tha ek. Ab Sikkim ka apna khud ka act tha. तो वो चलता रहा, जिसको अब रिपील किया गया. नाउ तो सिक्किम इज ए पार्ट ऑफ इंडिया ना, नाउ उसको रिपील किया गया. उसको रिपील करने के बाद अब उसके ऊपर भी 2013 एक्ट एप्लीकेबल होगा. गॉट इट? बिकॉज जब 1956 एक्ट केम, इट वॉज एप्लीकेबल टू होल ऑफ इंडिया, बट ऑब्वियसली एट दैट टाइम सिक्किम इंडिया का पार्ट था ही नहीं, तभी पूरे इंडिया में एप्लीकेबल था. लेकिन व्हेन सिक्किम बिकेम पार्ट ऑफ इंडिया, तब उसका अपना एक्ट था जिसको रिपील नहीं किया गया. मे बी उसमें बातें चली होंगी कि सिक्किम के एक्ट को रिपील करके उसके ऊपर 1956 एक्ट एप्लीकेबल हो जाए, बट नहीं हो पाया. बट नाउ इट वॉज रिपील्ड. अगर आप ये सेशन देखोगे ना पार्लियामेंट के, जब 2013 एक्ट चल रहा था, तो वहां पर बकायदा ये बात हुई थी सिक्किम गवर्नमेंट की तरफ से कि इसको रिपील करके नाउ इट इज नाउ गोइंग टू Companies Act 2013. Now no state is escaped from Companies Act 2013. हाँ, again there is a possibility कल को कोई और state, कोई और country की, या कोई और state हमारी country की बन जाए part, तो उसके बाद क्या होगा, क्या उसके ऊपर Companies Act 2013 होगा applicable, और they will have their own Companies Act, that depends future में क्या government decision लेगी, it's up to them, right? तो इसी तरीके से Companies Act applies to whole of India. Companies Act पूरे इंडिया के ऊपर apply होता है. Apply to whole of India, including Sikkim, including Ananya, but including Jammu and Kashmir, everything, everywhere. And make sure it is a central act. It is a central act. Central act बोले तो it applies to whole of India in a centralized way, like whether you incorporate a company in India, anywhere, whether you incorporate a company in Delhi, whether you incorporate a company in Maharashtra, whether you incorporate a company in Gujarat, the Companies Act हमारा ये central act है, जो procedures, rules, सब कुछ same है पूरे country के लिए, right? And Companies Act
पूरे इंडिया में अप्लाई होता है और कौन कौन सी कंपनीज को अप्लाई होता है? इट सेज ऑल द कंपनीज रजिस्टर्ड इन इंडिया अंडर द कंपनीज एक्ट, ऑल द कंपनीज रजिस्टर्ड इन इंडिया अंडर द कंपनीज एक्ट, ऑल द कंपनी रजिस्टर्ड इन इंडिया अंडर द कंपनीज एक्ट एक्सेप्ट देयर सर्टन एक्सेप्शंस टू दिस, राइट, सर्टन एक्सेप्शंस की जहां पर कंपनीज एक्ट, जहां पर कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल नहीं होगा वो उनके स्पेसिफिक एक्ट एप्लीकेबल होंगे, लाइक वी हैव इंश्योरेंस कंपनीज, इंश्योरेंस कंपनीज विच आर गवर्न्ड बाय द इंश्योरेंस रेगुलेटरी एंड डेवलपमेंट अथॉरिटी एक्ट, इंश्योरेंस कंपनीज तो दे आर स्पेसिफिकली गवर्न्ड बाय द IRDA, IRDA 1999 जो उनका एक्ट है, इंश्योरेंस कंपनीज आर स्पेसिफिकली गवर्न्ड। सी, हमेशा एक जनरल लॉ होता है, एक स्पेसिफिक लॉ होता है। The company which is registered under the Companies Act as a normal company, जिसका specific Companies Act है। But if we talk about insurance company, if we talk about the banking company, if we talk about the company which is into supply of electricity, बिजली वाली companies, electricity companies, if we talk about the insurance company, banking company again governed by the Banking Regulation Act, if we talk about the electricity, governed by the Electricity Act 2013, right? फॉर एग्जाम्पल BSNL हमारा जैसे अपना वो है अपना BSES लिमिटेड, राजधानी लिमिटेड, राइट, दिस इज ए इलेक्ट्रिसिटी कंपनी एंड ऑल्सो ए कंपनी अंडर द कंपनीज एक्ट, तो कंपनीज एक्ट के अंदर भी है बट स्पेसिफिकली गवर्न बाय इट्स ओन एक्ट विच इज इलेक्ट्रिसिटी एक्ट। इंश्योरेंस कंपनी लाइक LIC, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, दैट्स अ बॉडी कॉर्पोरेट, बट इफ यू टॉक अबाउट द प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनीज, मैक्स बुपा हेल्थ इंश्योरेंस, but there are lot of insurance, IFCO Tokyo, HDFC or Gold General Insurance Limited. Now these are the companies governed by the Companies Act. Companies Act inke upar applicable hai generally, but specifically governed by the Insurance Act, right? Wo companies jo specifically governed ki jati hai, insurance companies, banking companies like ICICI Bank Limited. Now, what is ICICI Bank Limited? ICICI Bank Limited, it's a bank. ICICI Bank Limited, which is a bank governed by the Companies Act. It's a public limited company. Though, abhi hum logon ne public-private companies ke baare mein nahin padha, so definitely hum log discuss karenge. But ICICI Bank Limited is a company registered under the Companies Act as a public limited company. But it is also a bank. Bank bhi to hai, governed by the Banking Regulation Act. तो गवर्न्ड बाय द बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट, तो कहीं ना कहीं वो कंपनी है बट स्पेसिफिकली गवर्न्ड बाय द बैंकिंग एक्ट, तो वो उसके ऊपर कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल नहीं होगा, होगा कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल होगा, इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनीज एक्ट है, लेकिन विद सर्टन एक्सेप्शंस एक्सेप्शंस लाइक फॉर एग्जांपल ये कहता है कि ये एक जनरल लॉ है, लाइक फॉर एग्जांपल आई हैव ए इंश्योरेंस कंपनी, मेरी एक इंश्योरेंस कंपनी है, let's say Vishal General Insurance Private Limited or Limited, right? Now I have a company, insurance company. That means I will be governed by the Companies Act, but specifically I will be governed by the Insurance Act as well. तो इसका मतलब मेरे ऊपर दोनों एक्ट एप्लीकेबल हो रहे हैं, मुझे Companies Act को भी फुलफिल करना है और मुझे Insurance Act को भी फुलफिल करना है, because I am governed by both these two act. One is general, because that is specific for me. In case, अगर इन दोनों acts के बीच में कोई dispute हुआ, कोई contradiction हुई किसी provision को लेके, then which shall prevail, किसकी बात मानी जाएगी? मान लो अगर दोनों act कोई same बात कर रहे हैं but different तरीके से, different provision से, ये act जो Companies Act है कुछ और कहता है, जैसे कि for example Companies Act कहता है जी मिनिमम पब्लिक कंपनी है तो 3 डायरेक्टर होने चाहिए, दिस इज व्हाट Companies Act 2013 सेज। Companies Act 2013 कहता है जी कि Companies Act कंपनी में, पब्लिक कंपनी में मिनिमम 3 डायरेक्टर होने चाहिए, राइट। इंश्योरेंस एक्ट कहता है कि कोई भी कंपनी जो इंश्योरेंस कंपनी है गवर्न्ड बाय Companies Act एंड IRDA, अकॉर्डिंग टू IRDA एक्ट, इंश्योरेंस एक्ट जो उनका कहता है कंपनी में मिनिमम 5 डायरेक्टर होने चाहिए। अब कंट्राडिक्शन हो गया, वो कहता है जी मिनिमम 3, वो कहता है जी मिनिमम 5, अब हम किसकी सुनेंगे? ऑब्वियसली जो स्पेसिफिक एक्ट है, लेकिन स्पेसिफिक एक्ट की सुनते सुनते तो हम लोग जनरल जो हमारा कंपनीज एक्ट है इसके लिए
वो भी तो एप्लीकेबल हो गया, वो भी तो फुलफिल हो गया, लेकिन हमें उसकी भी सुननी पड़ेगी. इन केस ऑफ एनी कॉन्ट्राडिक्शन, इन केस ऑफ एनी डिस्प्यूट, इन केस ऑफ एनी डिस्प्यूट बिटवीन दीज टू एक्ट्स, इंश्योरेंस एक्ट एंड कंपनीज एक्ट, बैंकिंग एक्ट एंड कंपनीज एक्ट, इलेक्ट्रिसिटी एक्ट और कंपनीज एक्ट, इन दोनों के बीच में अगर कोई झगड़ा हुआ, इन दोनों के बीच में अगर कोई प्रोविजंस कॉन्ट्राडिक्ट हो गए, तो मेक श्योर जो स्पेसिफिक एक्ट है हम उसको मानेंगे. इसीलिए लिखा भी ये होता है एप्लीकेबिलिटी के ऊपर कि दिस कंपनीज एक्ट यू नो शेल अप्लाई टू इंश्योरेंस एक्ट, बट एक्सेप्ट फॉर दोज प्रोविजन विच आर इनकंसिस्टेंट विद द इंश्योरेंस एक्ट. Applies to banking company except for those provisions which are inconsistent with the Banking Regulation Act. Applies to the electricity company except for those provisions which are governed by Electricity Act, which are inconsistent with the Electricity Act. तो भैया जो inconsistency होगी, कोई आपस में disturbance होगी, कोई आपस में contradiction होगी, तो वो फिर मैं उस specific act की बात मानूंगा, Companies Act की बात नहीं मानूंगा, क्योंकि स्पेसिफिक एक्ट हमेशा प्रिवेल करता है ओवर द जनरल एक्ट. राइट, तो कंपनीज एक्ट अप्लाइज टू ऑल द कंपनीज रजिस्टर्ड इन इंडिया अंडर द कंपनीज एक्ट. नाउ अंडर द कंपनीज एक्ट, नॉट ओनली अंडर द कंपनीज एक्ट 2013, ऑल द कंपनीज रजिस्टर्ड इन इंडिया इवन अंडर द प्रीवियस एक्ट 1956 एक्ट गॉन. उससे पहले 1913 एक्ट वॉज देयर गॉन. जिसका मतलब दोज कंपनीज विच वर रजिस्टर्ड इन 1913 एक्ट, दोज कंपनीज विच आर रजिस्टर्ड इन 1956 एक्ट. तो क्या 2013 एक्ट आने के बाद उन कंपनी की वैल्यू क्या रहेगी, उन कंपनी के ऊपर कौन सा एक्ट एप्लीकेबल होगा, उन कंपनीज को कौन चलाएगा, क्या उनके लिए 1956 एक्ट ही रहेगा? जिसका मतलब जो 1956 एक्ट में बनी वो 1956 को फॉलो करेंगी, जो 2013 में बनी वो 2013 को फॉलो करेंगी, ऐसा नहीं होता. वो एक्ट तो रिपील हो गया ना, 1956 एक्ट हैज बीन रिपील्ड बाय द गवर्नमेंट, उसको खत्म कर दिया गया. राइट, इसका मतलब द कंपनीज विच वर रजिस्टर्ड अंडर द प्रीवियस कंपनी लॉ. अब यहां पे लैंग्वेज लिखी हुई एक्ट में, कंपनीज एक्ट अप्लाइज टू ऑल द कंपनी रजिस्टर्ड अंडर दिस एक्ट इन 2013 एक्ट और अंडर प्रीवियस कंपनी लॉ. Right, well, that can be 1956 Act, that can be 1913 Act. जिसका मतलब जो companies पुरानी हैं उनके ऊपर भी 2013 ही applicable होगा. ऐसा नहीं होता कि जो उस Act में बनी है वो उस Act में चलते रहेंगे, वो Act तो खत्म हो गए. Right? तो Companies Act applies to all the companies registered under the Companies Act 2013, under the present Act or under any previous company law. It applies to all the insurance company, banking company, electricity company, except for the provisions which are inconsistent with the particular act, specific act. And also, in case of any body corporate, though we have not discussed the definition of body corporate, definitely which we'll be doing very soon. कोई body corporate, मतलब which is registered under the special act of parliament, right? Like for example, Stock Exchange Board of India, RBI, Life Insurance Corporation, ठीक है ना, इन सब बॉडी कॉर्पोरेट के ऊपर भी एप्लीकेबल होता है, बट डिपेंडिंग कि वो कंपनीज हैं रजिस्टर्ड अंडर द कंपनीज एक्ट एंड दे आर गवर्न्ड बाय द स्पेसिफिक एक्ट, स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट. राइट, वट एवर द प्रोविजन आर इनकंसिस्टेंट, या अगर सेंट्रल गवर्नमेंट कभी नोटिफाई करे, इट शुड बी कि भैया इसके ऊपर कंपनीज एक्ट एप्लीकेबल होगा तो होगा, अदरवाइज दीज बॉडी कॉर्पोरेट्स लाइक सेबी इज गवर्न्ड बाय द सेबी एक्ट. राइट, आरबीआई इज गवर्न्ड बाय द आरबीआई एक्ट, हमारी आईसीएसआई इंस्टीट्यूट ऑफ कंपनी सेक्रेटरीज ऑफ इंडिया इज गवर्न्ड बाय द कंपनी सेक्रेटरीज एक्ट. राइट, सो ऑल दीज बॉडी कॉर्पोरेट्स गवर्न बाय द स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, उनके ऊपर एक्ट एप्लीकेबल नहीं होता कंपनीज एक्ट, अनलेस स्पेसिफिकली जब तक सेंट्रल गवर्नमेंट स्पेसिफिकली नोटिफाई ना करे. राइट,
The Companies Act applies to all the companies registered in the under the Companies Act under any previous company law. Number one, it applies to insurance company, banking company, and electricity company. But make sure कोई provision अगर inconsistent हुए आपस में तो हम उन specific act की बात को सुनेंगे ना कि Companies Act को सुनेंगे. और any other body corporate अगर जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट स्पेसिफिकली स्पेसिफाई कर दे, नोटिफाई कर दे कि इसके ऊपर कंपनीज एक्ट 2013 एप्लीकेबल होगा, अदरवाइज नहीं. राइट, एंड कंपनीज एक्ट 2013 अप्लाइज टू ऑल ऑफ इंडिया, पूरे इंडिया में एप्लीकेबल होता है, हर स्टेट के ऊपर एप्लीकेबल होता है आज के डेट में, इंक्लूडिंग इवन सिक्किम, जिसके ऊपर 1956 एक्ट वॉज नॉट एप्लीकेबल, नाउ इट अप्लाइज टू सिक्किम एज वेल. Right, so this was the story and this was a brief of this history of Companies Act, ki company law aaya kaise, company law karta kya hai, company law India mein kab bana, kaise bana. So this was a brief history of the Companies Act. ठीक है जी, अब ये तो वी अंडरस्टूड कि ठीक है सर, ये तो पता लग गया कि कंपनी लॉ आया कैसे, कंपनीज एक्ट होता क्या है, कंपनीज एक्ट कैसे बना इंडिया में, किसको रिपील किया, this is so we have discussed, right? Ab next hota hai ki sir, then what is company? Company kya hai? Agar hum baat kar rahe hain ki sir, Companies Act basically governs the laws, it's a law basically which governs the company registered in India, which governs the company registered in India. So sir, what is company? Fir company kya hai hamare liye? Fir company ka matlab kya hai? कंपनी की डेफिनेशन क्या है, किसको हम कंपनी बोलते हैं या किसको कंपनी नहीं बोल सकते हम लोग. राइट, सो नाउ नेक्स्ट टॉपिक दैट कम्स फॉर अस इज कि सर व्हाट इज कंपनी, देन कंपनी क्या है. ठीक है जी, सो आज के लिए अभी इतना ही, लेट्स वाइंड अप हियर, हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं. नेक्स्ट क्लास में हम लोग अब कंपनी की डेफिनेशन के बारे में डिस्कस करेंगे कि कंपनी है क्या, कंपनी के क्या फायदे हैं, व्हाट आर द करैक्टरिस्टिक्स, व्हाट आर द फीचर्स, व्हाट आर द यू नो एडवांटेजेस और बेनिफिट्स ऑफ द कंपनी, कंपनी बनाने के क्या फायदे हैं, कंपनी बनाने के क्या नुकसान हैं. राइट, सो विल स्टार्ट फ्रॉम द कंपनीज डेफिनेशन, हम लोग कंपनी की डेफिनेशन को लेकर चलते हुए पहले उसकी डेफिनेशन को अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे. आफ्टर अंडरस्टैंडिंग द डेफिनेशन क्लियरली, देन वी विल मूव एट टू द यू नो कंपनीज बेनिफिट्स, फीचर्स, करेक्टरिस्टिक्स, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ द कंपनी. राइट, सो दिस इज ऑल फॉर द डे, अभी आज के लिए इतना ही. सो बीइंग आई डोंट वांट टू गो इनटू मच डिटेल टुडे बिकॉज जितना मैंने पढ़ाया है वो बहुत एक हिस्ट्री भी आपको कंपनी लॉ की, कंपनी एक्ट की मैंने बताई है. तो सो इफ यू कम अक्रॉस विद एनी डाउट, अगर आपको कुछ भी कोई डाउट आता है, कुछ पूछना है, तो यू कैन आस्क मी, यू आर ऑलवेज वेलकम. ठीक है जी, लेकिन हिस्ट्री जानना भी हम लोगों के लिए बीइंग कंपनी सेक्रेटरी इज वेरी इंपॉर्टेंट कि कंपनी लॉ पैदा कैसे हुआ. ठीक है जी, लेकिन कैसी कैसी कंपनीज हैं, गवर्न होती हैं, कंपनीज का मतलब क्या है, दैट वी विल स्टार्ट इन द नेक्स्ट क्लास. ओके जी, चलिए, इट्स ऑल फॉर द डे, टेक केयर, बी सेफ एट योर प्लेस, सी यू वेरी सून इन द नेक्स्ट क्लास, टिल देन.